बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। वेलकम बैक टू माय चैनल हैप्पी डेलिकेट फूड में। आज हम आपके साथ शेयर करने जा रहे हैं छुआरा कहवा। छुआरा कहवा सर्दियों की सौगात है। तो मौसम तब्दील हो रहा है और मौसम की तब्दीली की वजह से अमूमन नज़ला ज़ुकाम, गले की खराश या ठंड हो जाती है। इसमें छुआरा कहवा बेहद मुफीद है। तो चलिए छुआरा कहवा बनाने का प्रोसेस शुरू करते हैं। सबसे पहले एक सॉस पैन में हम पानी डालेंगे। हमने सॉस पैन में 4 कप पानी डाल दिया है। इसके बाद आप छुआरा कहवा के इंग्रेडिएंट्स नोट कर लीजिए। 10 अदद छुआरे जिसकी गुठली हमने निकाल दी है, 1 खाने का चम्मच चीनी, 4 अदद लौंगे, 1 टुकड़ा दालचीनी का, आधा चाय का चम्मच हरी पत्ती, 5 अदद कुटी हुई हरी इलायची और 1 चुटकी नमक। अब 1 बाय 1 हम ये सब चीज़ें इस पानी में डाल देंगे। छुआरा कहवा सर्दियों में खांसी, नज़ला ज़ुकाम, गले की खराश के लिए बेहद मुफीद है। आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा और हमें कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा कि आपको छुआरा कहवा कैसा लगा है। छुआरे में विटामिन सी काफ़ी मिकदार में पाई जाती है। इसके अलावा मैग्नीशियम, कैल्शियम, विटामिन ए, विटामिन बी, आयरन, पोटेशियम मुनासिब मिकदार में पाए जाते हैं, जो सेहत के लिए बहुत ही मुफीद हैं। हमने नमक, हरी इलायची, हरी पत्ती, दालचीनी और छुआरे पानी के अंदर डाल दिए हैं और चीनी इसमें हम लास्ट में शामिल करेंगे। हम छुआरा कहवे को 15 मिनट तक हल्की आंच पर पकाएंगे। छुआरा खून की कमी को दूर करता है। छुआरा जोड़ों के दर्द और सूजन को ख़त्म करता है। ये छुआरा कहवा बच्चों बड़ों सब के लिए मुफीद है। आप ज़रूर छुआरा कहवा बनाइए और हमें कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा कि आपको छुआरा कहवा कैसा लगा है। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। इसको फेंटते हुए हमने तकरीबन 15 मिनट तक इसी तरीके से पकाना है। आप चाहें तो इसको ढककर भी पका सकते हैं। आप देख सकते हैं कि हमारा छुआरा कहवा कितने अच्छे तरीके से पक रहा है। अब इस स्टेज पर हम इसमें चीनी डालेंगे। चीनी आप अपने जायके के मुताबिक डाल सकते हैं। इसको अच्छे तरीके से फेंटेंगे। छुआरा कहवा हमारा बिल्कुल पक चुका है। अब हम आपको इसको सर्व करके दिखाते हैं। छुआरा कहवा हमारा बिल्कुल रेडी है। अब इसको हम कप में डाल लेते हैं। आई होप आपको हमारा ये छुआरा कहवा पसंद आया होगा। अगर आप हमारी ऐसी न्यू रेसिपीज़ मज़ीद देखना चाहते हैं तो हमारी वीडियो को लाइक कीजिए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करें ताकि हमारी हर आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके। अपने चाहने वालों के साथ शेयर कीजिए। मिलते हैं किसी नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए अपना ख्याल रखिए, दुआओं में याद रखिए। अल्लाह हाफिज़।